साथियों, कहा गया है ऋषि प्रवीण वैज्ञानिक विधि से ऐसी आर्य चिकित्सा है भूतल में और न कोई जैसी। चीड़ फाड़ की क्रिया जहाँ करते वैदेशिक सारे, करते हैं आरोग्य वहाँ जड़ियों से वैद्य हमारे। तो मैं आप लोगों के बीच में आज पुरानी से पुरानी खांसी, जबरदस्त तेज आने वाली खांसी जिसमें आदमी परेशान हो जाता है, उसके लिए एक आयुर्वेदिक दवा बता रहा हूँ। देखिए हमारे सामने प्लेट में कुछ दवाएं लगी हुई हैं। यह प्लेट में जो है जायफल है, जायफल है। यहाँ जो है दूसरे प्लेट में दालचीनी है। तीसरे प्लेट में लौंग रखा हुआ है। चौथे प्लेट में काली मिर्च है। पांचवें प्लेट में छोटी इलायची है और छठवें प्लेट में पीपर है, पीपर। तो इस 6 प्लेटों में 6 तरह का सामान रखा गया है। अब आपको दवा जब बनाना होगा तो इस सारे को एक साथ जो है मिक्स करके आप तवे पर इसको गर्म कर लीजिए। तवे पर गर्म करने के बाद जो है इसको पिसाई कर दीजिए, सिलबट्टा पर खूब महीन रगड़ के पीस दीजिए। और पीसने के बाद आप जो है आधा चम्मच की मात्रा में, आधा चम्मच की मात्रा में पाउडर, जितना आपको पीना हो 2-3-4 कप पानी मिलाकर पानी में आधा चम्मच पाउडर उसमें डाल दीजिए और कम से कम 4-5 कप पानी डाल दीजिए। उसके बाद खूब उसको पकाइए। खूब पकाने के बाद जो होता है उसको पीजिए आप लोग। अगर आप लोग को तीखा लगता है तो थोड़ा मीठा डाल दीजिए उसमें। इस तरह से इस दवा को पीने से सुबह शाम दोपहर पीजिए। उसके बाद पुरानी से पुरानी आपकी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। यह दवा बहुत ही सुटेबल है। आप लोग इस तरह की दवा जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। आप लोगों को ऐसी जानकारी दिया जाएगा।